ये देखिए पौधों को। तो हेलो गाइस, कैसा आप सब? मैं जहाँ से आप दे जहाँ से पेट्रोल। तो गाइस आज हम फिर से आ गए छत पे। वीडियो में आपको पता है कितने दिन हो गए हैं वीडियो नहीं आ रही। वीडियो की दो वजह हैं जिसकी वजह से वीडियो नहीं आ रही। एक वजह तो आपको अभी 5 मिनटों में पता चल जाएगी, एक जब वीडियो ख़त्म होगी उससे 1-2 मिनट पहले बताऊंगा। फिर आपने परेशान नहीं होना, आपको इंशाल्लाह आज से रेगुलेटर आती रहेगी वीडियो आपको। गाइस ये देखिए, ये हमारे पौधे हैं, कितने हरे भरे हुए हैं। ये देखिए नींबू के साथ माशाल्लाह फल देखिए कितना निकल रहा है। वहाँ भी है, इधर भी है। ये देखिए, ये इसका ऊपर कर दो। ये तो ऊपर हो गया, अभी यहाँ पे निकल रहे हैं ये तने। ये देखें गाइस कितना माशाल्लाह निकल रहा है। तो गाइस आपको वो चीज़ बताता हूँ, जो सी दो वजह थी ना उनमें से एक बता लो। ये देखें, ये देखें, ये चीज़ है, इसको इग्नोर करना, ये गंद को। ये सिमट, ये रेत है, इसको ये किया। अभी ये ना इधर हम और भी बनाएंगे, इधर यहाँ से इधर, इसलिए ये प्लास्टर नहीं किया। नहीं माशाल्लाह ये देखिए कितना प्यारा हो गया। और ये देखिए, ये मैंने कील इसलिए फंसाया हुआ है ताकि खुले ना, ये खुल जाता है बार बार। गाइस ये देखें अंदर से भी कितना खूबसूरत हुआ है। और ये देखें पूरा कितना बड़ा है। ये देखें गाइस, ये दरवाज़ा देखें कितना प्यारा लग रहा है। ये अब इसको बंद कर देते हैं। तो गाइस ये अब एक हिसाब का बन नहीं गया, बस थोड़ा सा काम रहता है, वो हो जाएगा ना फिर ये इसके अंदर ना हम इंशाल्लाह लेके आएंगे इंशाल्लाह हम मुर्गी हैं। तो गाइस ये मेरा छोटा भाई है शहरियार, ये इसलिए ये बन रहा है। और एक और आपको गाइस आपको दिखाता हूँ मैं। ये देखें माशाल्लाह। तो गाइस कमेंट में माशाल्लाह लिख देना। ये जोड़ी है, ये अभी इनको सिटअप डाला हुआ, ये अभी मखारा मैंने इनको डाल दिया। और ये देखें वो मटकी लगाई हुई है, रात होती है ना फिर ये इधर बैठ जाते हैं। अब हम इनको छत पे लेके आए हैं, वो पीछे देखें वो है। ये देखें पानी और दाना, ये दोनों चीज़ है। और जो से ये ताला है ना, ये मैंने इसलिए लगाया है। शहरियार इधर आओ, इसके ना इतना आता है, मेरा कज़न है एक, इतना वो इसको ऐसे तोड़ता है। परिंदे देख देख के खुश होते हैं ना, तो को ये देखे बैठ भी गया, आपको बता रहा है। तो इसलिए उसको पकड़ पकड़ खींच खींच के तोड़ देता है। तो इसलिए ये बांध दिया था मैं, ये किया, ताला लगाया, चाबी इसकी नीचे रखी है। मैंने कहा अगर कोई काम को हो फिर, इसलिए वो नीचे रखी हुई है। ये देखे गाइस, अब ये पानी भी रख दिया है, दाना भी रख दिया है। इसके अंदर बड़ी चीज़ें ऐड हुई हैं, सूरजमुखी भी है, इसमें भी बाजरा बूजरा भी है, वो जो चावल के वो नहीं होते वो भी हैं, इसमें बड़ी चीज़ें हैं। ये वो नुक्कड़ में लगे हुए हैं माशाल्लाह। इसको अभी भाई लाता हूँ, ये देखना, देखें माशाल्लाह बड़े प्यारे लगते हैं। तो गाइस आपको जो सी दूसरी वजह नहीं थी वो बताता हूँ। तो गाइस आपको पता है जैसे कि ये हमारी छत है, वो पूरी वहाँ तक, ये हमारी छत है। और जो सी वो वाली है, वो वाली चाचू की छत है। वहाँ पे छतरे आए थे ना, वो जो छतरे हैं ना वो चाचू ने बेच दिए हैं, इसलिए ना। तो अब मैंने घर पे सेटअप बना लिया, तो अब मैं घर पे बनाता हूँ। गाइस इसलिए वीडियो नहीं आ रही थी क्योंकि ये काम भी हो रहा था और एक वो वजह थी। तो गाइस आज की वीडियो यहाँ थी करी, लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। अल्लाह हाफिज़।